दोस्तों ये लड़का खाना खा रहा था, तभी पीछे से वेटर आकर इसकी कोल्ड ड्रिंक में बहुत सारा नमक डाल देता है, जिससे सारी कोल्ड ड्रिंक बाहर गिर जाती है। तभी ढाबे का मालिक आकर कहता है ये क्या हुआ। तभी लड़का कहता है पता नहीं यार, मैं खाना खा रहा था, अचानक से कोल्ड ड्रिंक फेल गई और सारा खाना भी खराब हो गया। फिर मालिक कहता है तू यही रुक, मैं वेटर से पूछ कर आता हूँ। मालिक वेटर से पूछता है तूने मेरे मेहमान को ये किस तरह की कोल्ड ड्रिंक दी है। तब वेटर कहता है मालिक उन्हें जल्दी खोल दी होगी। फिर मालिक कहता है अच्छा, और वो सारा खाना उठाओ और दूसरा लगाओ। तब वेटर कहता है खुद के मेहमान आते हैं तब तो बहुत सारा खाना देता है, और जब हमारे आते हैं तब पानी की भी नहीं पूछता। फिर ये मालिक वेटर से जूस लाने को कहता है। तब ये वेटर एक गिलास में मिर्ची डाल देता है और जाकर मेहमान को मिर्ची वाला जूस का गिलास दे देता है। फिर जो लड़के के साथ हुआ, उससे पहले श्याम बाबा का नाम लेकर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब ये मालिक आकार मेहमान को प्लेट वाला जूस का गिलास दे देता है और खुद नीचे रखा वाला जूस पीता है, तो इसके कानों से धुआं निकलता है, धुआं।